हाँ जी दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल बर्ड्स लवर। नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे मेरे प्यारे दोस्तों। आज हमारे पास 20 कबूतर आए सेल के लिए दिल्ली में। ये सारे के सारे कबूतर बने हुए हैं, आप चेक करें, क्वालिटी कंडेदार है। टोटल 20 कबूतर हैं। ये दिल्ली लोकेशन है कबूतरों की, हमारे रईस भाई के पास। जो भी भाई इंटरेस्टेड हो भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। भाई का नंबर डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। प्राइस से रिलेटेड बात आप सीधा भाई से कर सकते हैं। आप क्वालिटी चेक करें, सारे के सारे बढ़िया टॉप क्वालिटी के कबूतर हैं। हम आपको एक एक करके कबूतर दिखा रहे हैं, चेक करें, शानदार। 20 के 20 कबूतर बहुत ही बढ़िया क्वालिटी में।